तो आज गाइस इन छोटे बच्चों को देखकर मुझे अपना बचपन याद आ गया। देख सकते हैं, मैं यहाँ से गुजर ही रहा था और मैंने देखा कि ये बच्चे यहाँ पे शायद पिकनिक मना रहे हैं। हम भी ऐसे ही थे बचपन में। और देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत ही छोटे छोटे बच्चे और बहुत ही सुंदर सुंदर। ये देखिए, आपका नाम क्या है? राजेश। राजेश, क्या कर रहे हो? पिकनिक मना रहे हो। ये देखिए दोस्तों, इन्होंने मैगी लाया है। और आपका क्या नाम है? आशीष। आशीष, कैसे हो? ठीक है। और इस बाल्टी में क्या है? दाल चावल। दाल चावल दिखाओ तो, आपका दाल चावल कैसा है। और यहाँ पे देखिए 20 रुपये गिरा हुआ है इनका। ये देखिए दाल चावल इनका। आज संडे, फिर आप लोग स्कूल नहीं गए ना? कैसा लग रहा है फिर आपको पिकनिक मनाने? इनको भी बुलाओ यहाँ पे। ये देखिए गाइस, इस खूबसूरत से मौसम में इस तरह पिकनिक मनाना बहुत ही अच्छी बात दोस्तों। ये देखिए, इनका लग्जरी गाड़ी दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। ये लग्जरी गाड़ी है आपका। आपका क्या नाम है? मुकेश। मुकेश। आप तीनों भाई है ना? भाई भाई। कहाँ से हो आप लोग? नेपाल। नेपाल से हो। वाह। तो देख सकते हैं, इन्होंने मैगी लाया है और अभी मसाला इन्होंने मैगी में ऐड किया है। और ये क्या है आपके हाथ में? सॉस, टमाटो सॉस है ये। और पानी लाया है इन्होंने। ओ, इनके बैग के अंदर कुछ तो दिख रहा है मुझे। बाहर निकालेंगे आप इसको। ये देखिए गाइस, इन्होंने अपने घर से थाली में ही खाना लाया हुआ है। क्या आप लोगों के पास टिफिन नहीं है? ना। फिर आप लोगों ने थाली में ही ला दिया। बहुत फास्ट हो आप लोग। हम भी ऐसे ही होते थे बचपन में, ऐसा शीम छूटते हुए। दिखाओ तो। ये देखिए दोस्तों, हेलो बोलो। ये देखिए दोस्तों, इनका लंच यहाँ पे। कौन सा दाल है ये? राजमा नहीं है ये, मिक्स दाल है। मिक्स दाल एंड राइस। और यहाँ पे मैगी और इसके अंदर रोटी ना। रोटी भी लाया हुआ इन्होंने। और सामने का व्यू दोस्तों। अभी शायद बैग में से कुछ निकाल रहे हैं ये। ओ, ये चम्मच निकाला है इन्होंने। आप लोग हाथ से नहीं खाते हो? हाथ से नहीं खाते हो खाना? कौन कौन हाथ से खाते हो? फिर ये चम्मच क्यों लाया आप लोगों ने? इसके लिए छोटे बाबू। ओ, छोटे वाले का नाम क्या है? आशीष। आशीष है आपका नाम। कितना उम्र है आपका? 5 साल के हो आप। और सुनाओ राजेश जी, कैसा चल रहा है आपका पढ़ाई? बढ़िया चल रहा है। कौन से क्लास में पढ़ते हो? थर्ड में पढ़ते हो। और आप? मैं नर्सरी में पढ़ते हो। वाओ। कहाँ गए आपके मम्मी पापा? काम पे गए। पापा कहाँ गए? टावर के पास गए। क्यों? पास है। अच्छा, क्यों, काम करने गए? अच्छा। अभी घर में कौन है? अभी कोई नहीं है। और ये दीदी है? दीदी घर में है। अच्छा। कैसा लग रहा है आपको चटपटा मैगी खाना? अच्छा लग रहा है। और चावल भी खाओ, दाल भी खाओ। दाल नहीं लाया और आप सूखा सूखा खा रहे हो, दाल और लगाओ इसमें। ये डब्बे में क्या है? डब्बे में डब्बा खोलो, डब्बा भी चपाती खोलना। खाओ। चटनी नहीं लाया आप लोगों ने? नेपाल के लोग बहुत चटनी खाते हैं ना? आप नहीं खाते हो? क्यों? स्पाइसी लगता है आपको? ये देखिए, एक बात। छोटा सा बच्चा, चावल को ये लोग बात बोलते हैं। ये देखिए दिखा रहे हैं। ये किसने बनाया रोटी? मम्मी ने बनाया। आपको भी आता है बनाने? आपको नहीं आता है? मेरे को भी आता है। पापा को बनाया। अच्छा, पापा को बनाया आपने। ये देखिए मैगी का मजे ले रहे हैं। ये तीनों आपस में कभी नहीं लड़ते हैं दोस्तों। बहुत ही अच्छे है ये भाई भाई। नेपाल के भाई भाई है ये तीनों। मैगी खाने में कीड़ा रखा है। ज़्यादा मैगी नहीं खाते हैं आप, ये चावल भी खाओ।
राइस भी लो। थोड़ी देर में आप लोगों को किन्नौरी सॉन्ग में एक डांस करके दिखाएंगे कि काफ़ी अच्छा डांस करते हैं ये तीनों। बने रहिए आप मेरे इस ब्लॉग में। जैसा आप लोग ये मैगी खा रहे हो, इसके बाद इसके प्लास्टिक को क्या करते हो? डस्टबिन में डालते हैं। डस्टबिन में डालते हो। वेरी गुड। फिर हमारे आशीष जी पानी पीते हुए काफ़ी क्यूट से। आशीष, आशीष, इधर आ, इसमें बैठ। किसके दिमाग में आया आज पिकनिक बनाते हैं? हैं? दीदी, दीदी के। दीदी के तो लाए नहीं तुम। दीदी के दिमाग में आया तो वो तो आए नहीं यहाँ पे। वो तो आई थी, हम आ गए। आप लोगों ने उनसे छुप छुप के आए तो नहीं? पक्का? ये गाड़ी लग्जरी किसका है? लग्जरी गाड़ी किसका है? मेरा। हैं? कितने में खरीदा? रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की खाली तिजोरियां, काजल की सियाही से लिखी है तूने जाने कितनों की लव स्टोरियां। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में। ये देखिए ओए पानी का। संडे। आज ये लोग संडे मना रहे हैं यहाँ पे। संडे बाकी के समय ये लोग स्कूल जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैगी का प्लास्टिक हवा ले जाते हुए। फिर भी हमारे आशीष ने काफ़ी अच्छे तरीके से अपने पास ला के अपने जेब में लगाएंगे और थोड़ी देर बाद ये डस्टबिन में लगाएंगे ना आशीष? तो नहीं कर रहा है आशीष। नाक से घी। एक पोर्ट्रेट में फोटो खींचता हूँ, देख क्या खींचूं मुझे। खा लो खाना, फिर अभी डांस भी करना है आप लोगों ने। तो गाइज अब ये किन्नौरी डांस करने के लिए तैयार है। देख सकते हैं आप, इसको बोलते हैं फ्री डांस। तो रेडी? ठीक है मुकेश जी, काफ़ी अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर और आप लोगों का डांस देखकर। बाकी आप लोग एंजॉय करते रहिए, ठीक है राजेश? मिलते हैं फिर। खाते रहिए आप दाल भात और पीते रहिए पानी और घूमते रहिए लग्जरी गाड़ी में। यही बचपना होता है दोस्तों। ठीक है, बाय। नमस्ते जिले जी, आप सभी कैसे हो? मेरे चैनल में लाइक और सब्सक्राइब कर देना।